जय जगन्नाथ। वेलकम टू ए ब्रांड न्यू वीडियो ऑफ गोवा पुरी। चलिए आज कुछ पुरानी यादें ताज़ा करते हैं। पहले जब लॉकडाउन हुआ था तभी हम सब लोग ने घर में थे। उस टाइम हम सब लोग ने सोचे कुछ नया करेंगे। तो मेरे फादर इन लॉ ने बोले कि किचन गार्डन बनाएंगे छत के ऊपर। उस टाइम हमारे पास बाम्बो था तो बाम्बो को यूज करके गार्डन के लिए हम स्टैंड बनाए। स्टार्टिंग टाइम से गार्डन और 1 साल के बाद गार्डन का कंडीशन चलिए चेकआउट करते हैं। अभी देखिए हमारे किचन गार्डन में बहुत सारी वेजिटेबल एंड प्लांट हो रही है।